ये है टिटेनोबोआ, दुनिया का सबसे बड़ा सांप जो कुछ ही सेकंड्स में बड़ी से बड़ी शार्क को निगल जाता था। ये सांप मिलियन ईयर्स पहले अमेज़न रेन फॉरेस्ट में मिलता था। हालांकि कुछ रिसर्च के मुताबिक ये सांप आज भी अमेज़न की जंगलों में पाया जाता है। ये साइज में तकरीबन 50 फीट लंबा और 4 फीट चौड़ा होता है और इसका वजन तकरीबन 1500 किलोग्राम तक होता है। साल 2009 में कोलंबिया में खुदाई के दौरान इस सांप का कंकाल पाया गया था, जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। इस कंकाल को देखकर अंदाजा लगाया